घर घर के अंदर कॉमन मसला है कि चूक पड़ जाना। एक तो कमर दर्द है जो कि लोगों को मुसलसल रहता है, और एक है चूक पड़ जाना सडन, यानी कि अलामात क्या होती हैं उसकी कि आप कोई वज़न उठाने के लिए अचानक झुके हैं तो फिर आपसे दोबारा सीधा ही नहीं हुआ गया, बिल्कुल उसी जगह के ऊपर बंदा अकड़ गया, उसकी कमर अकड़ गई, उसकी कमर के अंदर से शदीद किस्म का दर्द निकला, नाकाबिले बर्दाश्त दर्द निकला। और सम टाइम तो ऐसा भी होता है कि लोग करवट लेते हैं और उनसे फिर उठा ही नहीं जाता। ठीक है, वो खड़ा है, वो हल्का सा बॉडी जो है वो ट्विस्ट हुई है हमारी ओर, उस वक्त भी यही कंडीशन बन गई उसकी कि उसको भी वो चूक पड़ गई। रीज़न ये होती है कि जैसा कि हम लोगों का लाइफस्टाइल है कि मूवमेंट